अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं बात कर रहा हूं सेठी प्लाजा बाजार नंबर 3 गुजरावाला से। उम्मीद है नाजरीन वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल पर विज़िट करें। मिलते हैं नाजरीन एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।